अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज जो है हम चावल बनाएंगे, आलू डाल के जो है आलू वाले चावल आज बनाएंगे। आपको पूरी रेसिपी इसके अंदर हम बताएंगे और इसके अंदर क्या क्या डलेगा, क्या क्या चीज़ें डलेंगी वो भी आपको बताएंगे। तो ये मेरा पहला व्लॉग है, आपने इसको लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और मेरा साथ देना है ताकि मेरी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आगे वायरल हो सके, दूसरे लोगों तक पहुँच सके। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। आज जो है हम एक मग्गा जो चावल बनाएंगे, ठीक है। ये एक मग्गा चावल बनाने के बाद जो है इसमें हम पानी डालेंगे और ये हमने इसमें पानी डाला, इसको भिगो के रख लेंगे। उसके बाद जो है हम आलू और प्याज काटेंगे, आपको दिखाते हैं। ये इसमें हमने पानी डाल दिया और इसको हम ये देख लें, चावल हमने भिगो लिए हैं इसके अंदर। और अभी जो है हम प्याज काटेंगे, प्याज काटने के बाद आलू प्याज दोनों काट के फिर उसके बाद इसको स्टार्ट करेंगे। जो है वो आलू को धो लेना है आप लोगों ने, उसके बाद जो है इनको छीलना है, ठीक है। और छीलने के बाद फिर इनको बारीक बारीक करके आपने इसके अंदर जो है वो डालना है। तो आलू छीलने के साथ साथ जो है हम उसके बाद जो है फिर प्याज कटिंग करेंगे और साथ में जो है चाय भी बना लेते हैं। और चाय की ये हम थोड़ी सी चाय भी बना लेते हैं 2 कप इसके अंदर। और गैस चलाते हैं, ये देखें गैस चल गया है और साथ में हम चाय बनाएंगे अभी 2 कप यहाँ पे। अभी इसके अंदर हम पत्ती डालेंगे चाय के अंदर, ये थोड़ी सी हमने पत्ती डाली है। और इसके बाद हम चीनी भी डालेंगे और चीनी डाल के फिर हम जो इसको बनाएंगे। गैस नीचे चल रहा है और अभी जो है हम चीनी डालेंगे इसमें। चीनी डालने के बाद जो है फिर इसको एक उबाला दिलवाएंगे। जब उबाला आ जाएगा तो उसके बाद हम जो है ट्राई मिलेंगे। अभी जो है हम इसको थोड़ा उबाला आ गया, इसको मीठा इसका चेक करेंगे और उसके बाद जो है साथ साथ हम प्याज भी काट रहे हैं और आलू भी काट रहे हैं। ये अभी हम जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करेंगे। ये हमारी अभी तैयार हो चुकी है। इसके लिए अभी हमें और एक्स्ट्रा कोई भी ऐसी चीज़ इसमें हम इलायची वगैरह नहीं डालेंगे क्योंकि हम खुद इसको पियेंगे। तो बस चीनी पत्ती और एक उबाला इसको दिलवा के हम जो है वो कर रहे हैं। जो है चाय हम डालेंगे प्याले के अंदर और साथ साथ आपको दिखाएंगे भी। और आप बताएं कैसी बनी है ये चाय, इसकी रंगत कैसी है चाय की। अभी जो है ये आलू काट रहा हूँ मैं, ये देखें। ये इतने छोटे छोटे से आलू हम डालेंगे, इसमें बड़े भी नहीं डालेंगे और बिल्कुल बारीक भी नहीं करेंगे इसको, ठीक है। इतने डालेंगे कि ना इसमें मिक्स हो जाए और बराबर रहे। और बिल्कुल छोटे छोटे भी नहीं डालने, क्योंकि बहुत छोटे आप डालेंगे तो वो ज़्यादा मिक्स हो जाएंगे और बड़े होंगे तो फिर अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। ये हमारे आलू हो गए हैं तैयार और इसके साथ हमने ये प्याज, हम थोड़े से प्याज डालेंगे क्योंकि चावल भी हमारे थोड़े से हैं, इसलिए हम प्याज भी थोड़े से ही डालेंगे इसके अंदर। तो बारीक बारीक से आपने प्याज कटिंग कर लेने हैं। और साथ में ये आप वीडियो को देख भी रहे हैं तो साथ में जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सपोर्ट करें मुझे, और ताकि मैं और ज़्यादा अच्छी अच्छी जो है वीडियोस बना के यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर पोस्ट करूँ। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। और ये अभी जो हमारे प्याज जो है वो तैयार हो जाएंगे। अभी हम इसमें घी डालेंगे, 2 कड़छी हम घी डालेंगे। और ये हमने 2 कड़छी घी डाला है इसके अंदर। और हम ये घी थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर इसके अंदर हम जो है वो प्याज डालेंगे और फिर प्याज को ब्राउन करेंगे। जो है हम इसके अंदर प्याज डाल दें
ये प्याज जब ब्राउन हो जाएंगे तो उसके बाद जो है फिर हम इसके अंदर जो है पानी डालेंगे। मैं चाय भी पी रहा हूँ, ठीक है। आप लोगों ने चाय पीनी है तो आ जाएं, आप लोगों को चाय पिलाते हैं हम लोग। अभी आप देख लें प्याज जो है वो हल्की आंच के ऊपर ब्राउन होने के लिए हमने रख ली हैं। ये हल्की आंच के ऊपर ब्राउन हो जाएंगे अभी, तो उसके बाद जो है फिर हम अभी जो हमारे जो प्याज हैं वो ब्राउन हो रहे हैं, ठीक है। और अभी जब ब्राउन हो जाएंगे तो फिर हम जो है इनको फिर दोबारा जो है इसके अंदर मिर्चें वगैरह ऐड करेंगे, मसाले ऐड करेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद जो है हम फिर मसाला डाल में डालेंगे, हल्दी थोड़ी सी डालेंगे इसके अंदर, और दड़ा मिर्च डालेंगे थोड़ी सी, फिर दूसरी मिर्च ऐड करेंगे, लाल मिर्च जिसको कहते हैं, और फिर साथ में जो है 1 चम्मच जो है नमक डालेंगे, ठीक है। और उसके साथ जो है फिर हम इसी के अंदर आलू ऐड कर देंगे, और इसी के अंदर हम जो है वो अभी हमने जो है इसके अंदर मसाले वगैरह ऐड कर दिए हैं। हमने नमक ऐड किया है, लाल मिर्च ऐड की है, दड़ा मिर्च ऐड की है इसके अंदर, और हसबे जो जितनी ज़रूरत है आपको, और हरी मिर्च इसके अंदर ऐड की है, आलू ऐड किए। अब हम इसको अच्छी तरह इसकी भुनाई करेंगे। भुनाई करने के बाद जो है हम इसमें पानी डालेंगे। फिर जब पानी को उबाला आ जाएगा तो फिर हमने चावल जो भिगोए हुए हैं वो भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो अब जो है इसी के अंदर हम थोड़ा ये हमने 1 मग चावल भिगोए थे, तो अब 2 मग उसका डबल जो है हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये हमने 2 मग इसके अंदर पानी के, और ये उबाला आ गया है पानी को। अब इसके अंदर हम चावल डालेंगे। माशाल्लाह ये देखें कितना खूबसूरत इसका कलर आया है, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है माशाल्लाह। और इसके अंदर जो है अभी हम चावल डालेंगे, और ये चावल हमने डाल दिए इसके अंदर, और फिर इसको हम थोड़ा सा करेंगे मिक्स। और ये हमने इसके अंदर चावल डाल दिए, और इसको थोड़ा सा हम हिलाएंगे, और इसको थोड़ा सा ढक देंगे। और जब थोड़ा सा पानी ऐसा रह जाएगा उसके बाद हम जो है इसको दम दे देंगे। तो माशाल्लाह अब फाइनली जो है हम इसको ओपन करेंगे, ठीक है, और इसको उठाएंगे। माशाल्लाह अभी आपको दिखाते हैं इसका कलर, और कैसा कलर है इसका ये। और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बने हैं, ये आपके सामने हैं। और अकेले अकेले एक एक दाना आपको नज़र आएगा इसका। ये देखिए कैसे खूबसूरत बने हैं, और ये देखिए एक एक दाना आपको नज़र आएगा। ये अकेले अकेले माशाल्लाह। ये आलू बिरयानी है, और इसको बनाने की पूरी रेसिपी हमने इसमें शेयर की है। अभी हम इसको एक प्लेट में डालेंगे और फिर आपको दिखाएंगे। ये इसका फाइनल लुक भी आपको दिखाते हैं। और ये आलू बिरयानी जो है वो हमारी तैयार हो चुकी है। ये आपके सामने है आलू बिरयानी। आप घर में इसको इजीली बना सकते हैं। आप आज ही इसको ट्राई करें बनाने के लिए। माशाल्लाह हमारी जो आलू बिरयानी है इसकी फाइनली लुक है आपके सामने। ये देख लें माशाल्लाह कितनी खूबसूरत बनी है। आप भी इसको घर पर ट्राई करें, बहुत अच्छा कलर आया है इसका। जी वेलकम बैक। ये हमारी फाइनली लुक जो है हमारे तैयार हो चुके हैं चावल। आप इसको देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत अच्छी लुक है। अकेले अकेले चावल बने हैं। आप भी इसको अपने घर पे ट्राई कर सकते हैं, अपने घर पे बनाएं, ट्राई करें और खूब मज़े से खाएं। और लास्ट में मैं आप दोस्तों से ये कहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर कर दें ताकि दूसरे दोस्तों तक जाए।
आप मुझे सपोर्ट करें इंशाल्लाह। ये मेरा पहला व्लॉग है इस अफजल फूड व्लॉग्स के ऊपर। तो रेसिपीज़ है, फूड रेसिपीज़, इंशाल्लाह ये चैनल जल्दी ग्रो करेगा, आप दोस्तों का साथ मिलेगा तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के अंदर। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।